من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈیئر اسٹوڈنٹ السلام علیکم، امید کرتا ہوں کہ آپ سارے خیریت سے ہوں گے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، انگلش کلاس 7 کی آج ریویو ایکسرسائز کریں گے۔ یہ ایکسرسائز یونٹ نمبر 3 یعنی انیشن سٹرینتھ کی جنرل ایکسرسائز کے نیچے آ رہا ہے۔ اس یونٹ کا جنرل ایکسرسائز ہم آلریڈی کر چکے ہیں، وہ اگر آپ لوگوں نے نہیں دیکھا ہے تو اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دوں گا۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، پہلے نمبر پہ آ رہا ہے ٹرن دیس اسٹیٹمنٹس انٹو ریٹوریکل کویسچنس۔ ان اسٹیٹمنٹ کو ہم نے ریٹوریکل کویسچن میں چینج کرنا ہے۔ تو ریٹوریکل کویسچن کے بارے میں ہم آلریڈی پڑھ چکے ہیں اس بک کی پہلے ایکسرسائز میں، تو وہ اگر آپ لوگوں نے نہیں دیکھا ہے تو پلے لسٹ میں انگلش کلاس 7 میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ تو لیٹس سٹارٹ۔ ٹرن دیز اسٹیٹمنٹس انٹو ریٹوریکل کویسچن۔ نمبر 1، یو شوڈ وزٹ دی لاہور فورٹ۔ از اٹ ناٹ فیئر فار یو ٹو وزٹ دی لاہور فورٹ؟ نمبر 2، دس از دا بیسٹ اسکول ایور۔ وائی از اٹ ناٹ دی بیسٹ اسکول ایور؟ نمبر 3، ایوری باڈی وانٹس ٹو گو ٹو جناح گارڈن۔ ڈز ایوری باڈی ناٹ وانٹ ٹو گو ٹو جناح گارڈن؟ نمبر 4، یو کین ریسائکل ٹینز پلاسٹک اینڈ گلاس۔ ہاؤ کین یو ناٹ ریسائکل ٹین پلاسٹک اینڈ گلاس؟ نمبر 5، اف یو لو لینگویج دین ٹرائی اے ریپیوٹیبل انسٹیٹیوٹ۔ از اٹ ناٹ امپارٹنٹ ٹو ٹرائی اے ریپیوٹیبل انسٹیٹیوٹ اف یو لو لینگویج؟ اچھا، نمبر 6، اف یو وانٹ ٹو نو مور وزٹ اور انفارمیشن۔ تو اس کا ریٹوریکل کویسچن اس طرح بنے گا، ول یو ناٹ وزٹ اور انفارمیشن ڈیسک اف یو وانٹ ٹو نو مور؟ اف یو وانٹ ٹو نو مور۔ نمبر 7، یو شوڈ ٹرائی دیس فارمولا ایز پر مائی ایڈوائز۔ وائی شوڈ یو ناٹ ٹرائی دیس فارمولا ایز پر مائی ایڈوائز؟ نمبر 8، If you love traveling, there are plenty of trips on offer. Is there any shortage of trips on offer if you love traveling? Achha. Next hai reading and critical thinking ke niche, read and match the rhyming words. Rhyming words ko humne match karne hai, یعنی جو ایک ساؤنڈ پیدا کر رہا ہو۔ پہلے ورڈس رائمنگ ورڈس، تو رسٹ، مسٹ، گرینڈ، سینڈ، براؤن، ڈاون، فلیش، ایش، پرائڈ، برائڈ، نیکسٹ ہائی، سائی، سٹرانگ، ترانگ، مائٹ، فلائٹ، امپائر، اسپائر، سفر، رفر، نیکسٹ انسر دی فالوئنگ کویسچنس۔ ان سوالات کے ہم نے جوابات دینے ہیں۔ Enumerate the main points or rollers or roles of the last sermon of Hazrat Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لاسٹ سیرمن میں مین پوائنٹ یعنی بنیادی نکات کو ہم لوگوں نے شمار کر کے بتانے ہیں۔ تو ان پوائنٹس کے ہم نے صرف نام لکھنے ہیں۔ تو وہ کون سے ہے؟
आंसर है इसका, द मेन पॉइंट्स आर रोल्स ऑफ द लास्ट सरमन ऑफ हजरत मोहम्मद सल्लम आर लाइफ एंड प्रॉपर्टी ऑफ द मुस्लिम्स, ब्लड रिवेंज एंड यूजरी, राइट्स ऑफ वुमेन, वर्शिप ऑफ अल्लाह, इक्वलिटी, द कुरान एंड द सुन्ना, एंड बेरिंग विटनेस वर द पॉइंट्स ऑफ द लास्ट सरमन ऑफ हजरत मोहम्मद सल्लम। अच्छा, क्वेश्चन नंबर टू, एक्सप्लेन द पॉइंट्स इन द लास्ट सरमन ऑफ हजरत मोहम्मद सल्लम। तो डियर स्टूडेंट, इसका आंसर ज़रा लेंथी बनेगा क्योंकि लास्ट सरमन के हमने वो पॉइंट एक्सप्लेन करने हैं। तो इसका आंसर है, द प्रॉफिट मोहम्मद सल्लम पीस बी अपॉन हिम डिक्लेयर्ड इन हिज लास्ट सरमन दैट द लाइफ एंड प्रॉपर्टी ऑफ बिलीवर्स शुड बी कंसिडर्ड सेक्रेट। ए पर्सन शुड नॉट कास्ट पेन टू अनदर इन ऑर्डर टू नॉट रिसीव पेन इन रिटर्न। द प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम अर्ज द बिलीवर्स टू बी माइंडफुल of the fact that they will be accountable in front of Allah for their deeds. Deeds कहते हैं आमाल को। The Prophet Muhammad sallam urged the Muslims not to follow the accused Satan. Satan कहते हैं शैतान को। He then reminded the believing men that although they are certain rights over women, women also have rights men need to fulfill. He mentioned that wives who fulfill their husband rights are entitled to food and clothing. Muhammad sallallahu alaihi wasallam called on the believers in the last sermon to be good to their women and show them kindness. He reminded them that women are their partners and devoted helpers. The Prophet peace be upon him also instructed the believers to worship Allah, perform the five daily obligatory prayers, faras namaz. Muhammad, peace be upon him, reminded the believers that they will eventually meet Allah. When that happens, they will be answerable for their deeds, yani unhe apne amal ka hisab dena hoga. He then warned them not to stray from the straight path after his passing. The Prophet, peace be upon him, clearly stated that he is the last of all prophets. No prophet will follow him. Yani uske baad koi nabi nahi aayega. And no new faith will replace Islam. Acha. Question number three. Write about the heroic deeds of an awardee of Nishane Haider who sacrificed his life for the nation. Yani Nishane Haider paane wale jisne apne qoum ke liye apni zindagi qurban kar di, uska koi heroic karnama leke. अच्छा, तो इसका आंसर है, इट वॉज द हेरोइक डीड ऑफ राशिद मिनहास एन अवार्डी ऑफ निशान हैदर, यानी जिसे निशान हैदर मिला था या दैट ही प्रिवेंटेड द एयरक्राफ्ट फ्रॉम बीइंग टेकन टू इंडिया and forced his plane to crash just 51 kilometers from the Indian border and thus sacrificed his life for the honor of Pakistan. Acha, next hai question, how do we pay homage to those military heroes who laid down their lives for the country? To iska answer hai,
वी गो टू द रेजिडेंसेस ऑफ दोज फॉर पेइंग होमेज हु डिस्प्लेड मैचलेस करेज टू डिफेंड अवर कंट्री. वी ऑल्सो स्प्रेड फ्लावर्स फ्लावर शीटो ऑन देयर ग्रेव्स. यानी हम उनके कब्रों पर चादर भी बिछाते हैं. क्वेश्चन नंबर 5. Which values should a nation possess to increase its national pride? तो इसका आंसर है honesty, loyalty, devotion and patriotism. हो बोलो वतनी are the values that increase the national pride of a nation. Number 6. What is the general message of the poem A Nation's Strength? तो पोएम में जनरल मैसेज है. द जनरल मैसेज ऑफ द पोएम इज दैट द स्ट्रेंथ ऑफ ए नेशन लाइज इन डिटरमिनेड एंड सेल्फलेस मैन हु मेक इट ग्रेट एंड स्ट्रांग. अच्छा तो डियर स्टूडेंट नेक्स्ट है मैच ईच वर्ड विद द रिलेवेंट मीनिंग्स. तो इन वर्ड्स को इनके मीनिंग्स के साथ तो हमने मैच करने हैं. नंबर 1 सरमन. सरमन कहते हैं एन एड्रेस ऑन ए रिलीजियस सब्जेक्ट. चेस्टाइज टू पनिश सजा देना. वोंडेड इंजर्ड बाय ए वेपन हथियार से जख्मी होना. वुंडेड इंजर्ड बाई ए वेपन. मिशन गोल ऑब्जेक्टिव मकसद. गोल कहते हैं मकसद. ऑब्जेक्टिव भी मकसद को कहते हैं. वेलर ग्रेट करेज अजीम हौसला अजीम जज्बा. अच्छा रिवरेंस. रिवरेंस कहते हैं ग्रेट रिस्पेक्ट एंड एडमायरेशन. अच्छा सोड. सोड कहते हैं ए वेपन विद ए लॉन्ग मेटल ब्लेड. लस्टर. लस्टर ग्लोरी और डिस्टिंक्शन के साथ मैच करेंगे. अच्छा नेक्स्ट है रीड अलाउड ईच वर्ड एंड अंडरलाइन द साइलेंट लेटर्स. यानी इन अल्फाज को ऊंची आवाज में पढ़ने हैं और साइलेंट लेटर्स को हमने अंडरलाइन करने हैं. राइट. राइट में डब्ल्यू साइलेंट है. क्लाइम. क्लाइम में बी साइलेंट है. हो. हो में डब्ल्यू साइलेंट है. लैम. लैम में बी साइलेंट है. तम. तम में बी साइलेंट है. नट. के साइलेंट. डाउट बी साइलेंट. डेट बी साइलेंट. सेंट इसमें सी साइलेंट है. डिजाइन जी साइलेंट है. हाइम या हेम एन साइलेंट है. ब्रीथ ई साइलेंट है. पासल टी साइलेंट है. सॉर्ट इसमें डब्ल्यू साइलेंट है. एज. एज में डी साइलेंट है. सैंडविच इसमें डी साइलेंट है. अच्छा नेक्स्ट है वोकैबुलरी एंड ग्रामर में वर्ड्स आर मेड अप ऑफ पार्ट्स कॉल्ड सिलेबल्स. अल्फाज सिलेबल से बनते हैं. एक वर्ड में हिस्से होते हैं और इन हिस्सों को सिलेबल कहा जाता है. एक वर्ड में 1, 2, 3, 4, 5 या 6 या 7 हिस्से हो सकते हैं. इनमें से हर हिस्से को सिलेबल कहा जाता है.
जो वावल का साउंड पैदा कर रहा हो, ए ई आई ओ यू में से किसी एक का, उस हिस्से में वावल का साउंड पैदा होता है तो उसे हम कहते हैं सिलेबल। सिलेबल के बारे में हम ऑलरेडी प्रीवियस एक्सरसाइज में पढ़ चुके हैं। अच्छा, इन अल्फाज में हमने सिलेबल को अंडरलाइन करने हैं और उनकी तादाद लिखनी है। टेम्प टेम्प टिंग, दो सिलेबल आ रहे हैं इसमें। किंग डम, किंगडम में दो सिलेबल आ रहे हैं। सिंग किंग में सिंग सीन किंग दो सिलेबल आ रहे हैं। बटर फ्लाई में तीन सिलेबल आ रहे हैं। एलिफेंट में तीन सिलेबल आ रहे हैं। स्ट्रॉबेरी तीन सिलेबल आ रहे हैं। सेस्टर में दो सिलेबल। फेमेली में तीन सिलेबल आ रहे हैं। विंटर में विंटर दो सिलेबल। फार ए वर में तीन सिलेबल आ रहे हैं। पुट इन एपॉस्ट्रफी वेयर नीडेड, इनमें हमने एपॉस्ट्रफी लगाना है। द बेबी टाइस इस तरह। फ्रेंड्स पेरेंट्स इस तरह एपॉस्ट्रफी, फ्रेंड्स के बाद एपॉस्ट्रफी आएगी। सुलेमान्स विजडम, सुलेमान अलैहि सलाम विजडम, सुलेमान्स विजडम इस तरह। द टीचर्स बुक इस तरह, टीचर के बाद एपॉस्ट्रफी, उसके बाद एस। माई ब्रदर्स बाइसिकल, ब्रदर के बाद एपॉस्ट्रफी, उसके बाद एस। स्टूडेंट्स कार्ड इस तरह, स्टूडेंट के बाद एपॉस्ट्रफी, उसके बाद एस। अच्छा, नेक्स्ट, पाकिस्तान्स इकानोमी इस तरह, पाकिस्तान के बाद एपॉस्ट्रफी, उसके बाद एस। अर्थ सरफेस अर्थ के बाद एपॉस्ट्रफी, उसके बाद एस। अच्छा, ही के बाद एपॉस्ट्रफी, उसके बाद एस, हीज। नेक्स्ट है, आइडेंटिफाई द टाइप ऑफ सेंटेंसेस बिलो। इन सेंटेंसेस को हमने बताना है कि ये डिक्लेरेटिव है, इंट्रागेटिव है, इम्पेरेटिव है वगैरह। फोर टाइप्स ऑफ सेंटेंस हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अच्छा, कॉल मी व्हेन यू गेट होम फ्रॉम कॉलेज, तो ये क्या है? इम्पेरेटिव सेंटेंस है क्योंकि इसमें कमांड मौजूद है, हुक्म। तो सेंटेंस नंबर टू, आई लाइक ऑमलेट्स, तो ये इसके आखिर में एक्सक्लेमेशन मार्क है, ये एक्सक्लेमेशन मार्क, तो इसलिए ये एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस हो गया। नेक्स्ट है, व्हाई डिड द डॉग बिगन टू बार्क, तो ये जाहिरी बात है, ये इंट्रागेटिव सेंटेंस है, तो ए को हमने टिक मार्क करना है। नंबर फोर, द ओल्ड मैन टोल्ड मी ए स्टोरी, ये डिक्लेरेटिव सेंटेंस है। नंबर फाइव, मे आई हैव दिस बुक, ये भी इंट्रागेटिव सेंटेंस है, तो डी को हमने टिक मार्क लगाना है। अच्छा, नेक्स्ट है, डियर स्टूडेंट राइट लिखो, कौन से मौसु पर?
rights and duties as a member of society. यानी एक सोसाइटी में एक मेंबर, एक रुकन के तौर पर जिम्मेदारियों के बारे में, एक मेंबर सोसाइटी के अंदर, सोसाइटी में, माशरे में एक फ़र्द की, एक फ़र्द के क्या हकूक़ होते हैं और उसकी क्या जिम्मेदारियाँ होती है, इस मौजू पर लिखना है। तो ये नीचे मैं ऑलरेडी लिख चुका हूँ, लिविंग इन एनी सोसाइटी ऑल इट्स मेंबर्स हैव द राइट्स टू लिव हैप्पीली, पीसफुली एंड हैव फ्रेंडली रिलेशनशिप विद अदर्स। ये एक मेंबर के हकूक है। दे शुड हैव द राइट्स टू बेसिक फैसिलिटीज लाइक शेल्टर, फूड एंड गुड हेल्थ। ये भी एक मेंबर के क्या है, राइट्स होते हैं, हकूक। ऑल दिस राइट्स आर बेसिक पॉलिसीज फॉर द सोसाइटी टू होल्ड टुगेदर इट्स मेंबर्स सो दैट दे कैन एग्जिस्ट। एज ए मेंबर ऑफ सोसाइटी, ए मेंबर हैज टू ऑब्जर्व द ऑब्लिगेशंस ऑफ सोसाइटी। ये एक मेंबर या सिटीजन्स के किया है और रिस्पांसिबिलिटीज है, जिम्मेदारियाँ, ड्यूटीज। All the members must be honest, helpful and loyal citizens and assess the ones, यानी और उसने उन लोगों की मदद करनी है, who need help, जिनको मदद की ज़रूरत होती है, जिन्हें मदद की ज़रूरत होती है। Moreover, the members of a society should maintain discipline in public life. यानी मेंबर्स को, अरकान को नज़्म व ज़ब्त की पाबंदी करनी होती है। दी रोल्स विद इन ए सोसाइटी मस्ट बी फॉलोड बाई एवरी मेंबर। दी मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी शुड नॉट डू एनी सच थिंग विच विल क्रिएट ए सिचुएशन ऑफ अ कॉन्फ्लिक्ट इन सोसाइटी। तो डियर स्टूडेंट, ये था रिव्यू एक्सरसाइज। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ आ गया होगा। फिर भी अगर आप लोगों को एक्सरसाइज के किसी पार्ट का समझ ना आए तो बिला झिझक कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। मेरे इस चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक भी कीजिएगा। नेक्स्ट लेसन एक्सरसाइज तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।